हेलो, वेलकम माय ब्लॉग। और अभी हम दिखाने वाले हैं प्रकृति का ताकत, जो कि ये देखिए किस तरह से सालों भर पानी एक ही रास्ता में गुजरने पर देख सकते हैं किस तरह से चट्टान को एक दूसरे से अलग कर दिया है बीच में। ये जो चट्टान था इस समय में एक ही जगह था, लेकिन प्रकृति का बहाव के कारण और देखिए किस तरह से चट्टान का कमलाकार हो गया है पानी के कारण। यह है प्रकृति का ताकत।